चलो कुछ बाद में लेंगे, उसमें जोड़ लेंगे आप। ये पढ़ो आप। हाँ मैंने भेजा था,
Deepika and Rishika are definitely the potential stars in the making. And besides this, the captain of the ship, who has done a brilliant job in this trailer, Mr. Mehul Atha. Zorda taliya unke liye. What a great job. Yeah, bilkul. And I think you must be knowing that he's an advertising veteran, big ad film and feature film director who has written and directed Aina. So that was a brief about film Aina, its star cast, makers. Once again, round of applause for this film, Aina. I think we can call upon stage Gureshji, Hena, the entire star cast, and the, of course, producers, makers. So, sabse pehle, would love to call on stage Mr. Sharad. Zordar taaliyan for Mr. Sharad, please. Warm welcome, Gureshji. A very good evening. Very good evening to all of you for coming. When Mehul came to me with this script, I did it once and it really interested me. I always wanted to make a thriller as my first film. And that's why I wanted to make this kind of film. And so we took on this mantle of making this short film. It's a 15-minute short film. It will be played on a major OTT. I do not want to disclose the name right now, but soon, in the next 10 days, you'll hear which OTT is going to be played on. Any questions that I can answer, any of you? Mehul? Yeah. Come here. Yeah. Now it's time for the call on stage. The director of the film, captain of the ship, Mehul. A very good evening, warm welcome, and I think you've done a fantastic job, you can see on the trailer. So, Mehul, please tell us the idea behind this film, the story and everything. Story? No, I can't tell you the story. The idea behind the film. Yeah, so and the idea basically was to lure Sharad into me doing this film. We have been trying to work together since a very long time. Mm-hmm. And I know Sharad since 12 years, more than that actually. So we have been struggling, juggling, fighting over the scripts, ideas, thoughts. So eventually, one day he told me over the couple of years, ki thriller karte hain. So I said, okay, thriller karte hain. So bola, lekin choti film karte hain. Choti film karte hain. And then probably in 10 days time, I had this thought, which I shared it with him. And he loved it instantly, and here we are.
one more thing is that, you know, people's attention spans are reducing a lot. So, you know, in a feature film also, we find that after the interval, people are on their phones, you know, and they start doing that. So to keep them occupied for such a long time is difficult. So we thought of doing that. And I would also like to say, Rayo, Deepika and also Rishika has done a fabulous job in this film. And without them, especially Rayo, we could not have finished this film at all. Rayo has been very cooperative throughout. He's come on time every single day, even today. Wow. And so we... Yeah, I apologize. I delayed stuff. I know, but I couldn't help it. Because finishing took a little more time. And it still requires finishing. Okay. A director's job never finishes, as you know. Yeah, and he's a very meticulous director. And you know, I have to stop him several times because he keeps on changing at the very last moment, and then the whole color correction goes haywire. The whole edit has to be, you know, so he keeps on adding. But you know, he is a very meticulous person. I hope this film works with the audience, and then we'll take it forward. Right. I would also, exactly. Since we have been hearing a lot about disciplined actors who've been on time, I think saving a lot of production money. So give it up, please, Rayo, ladies and gentlemen. One more thing, you know, he specially got coffee for me for in my own production. Made me drink it every day. So producers and directors, he's the man. He should cast for the next film. Actually, that's Rayo. A very good producer. More than an actor, I should say this. That's not a compliment. I understand these departments, but I think I'm good as an actor. Wow, that's amazing. Yeah. Thank you. So Rayo, firstly, because you know you've nailed it in the trailer, as we can see. So how does it feel to see yourself with everybody, with all entire media? I'm just a little nervous, man. Yeah. So whenever I cannot see myself on screen. Whenever I see it, I just, you know, look for the faults, like, you know, what I didn't do better. I would have been better. Where is Qureshi? Qureshi, Rishika is here. Please get her inside. Yeah. So that's what happens. She's not out. No, just check her. She's just coming up. What close? Bas. So yeah, and so kya apne khami apni khud ki nikali trailer mein, wo bhi bata dijiye. Nahi, abhi main dekha nahi hai. I'll have to watch it, like, you know, few times to. Wo aap usse puch liye. Wow. He's the right guy. And one more thing, Rayo. I mean, today Mehul told me that Rayo has been talking to him about if he needs any help and all that. Huh? That's he's been really. I think one third floor person who is attached with the film from the start till the release of it. I think it's commendable. Yeah. It's everybody has energy is coming together, also help a lot. Right. Yeah, let's see, we just like we have done our best. No, rest is all. It's all audiences. Yes, no yes. Call now. Yeah. So on that note, I would love to call on stage female leads. So Rishika and Deepika, please. Deepika, Rishika is in the lift. She's coming. Okay. Deepika. जोरदार ताली फॉर द क्लब लीड वेलकम ब्यूटीफुल वेलकम बीच में ये आप दीपिका हैज बीन विद द सुपर मीडिया फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम ऑलमोस्ट अ ईयर एंड शी हैज रियली स्टेड विद अस इज वेरी लॉयल टू द कंपनी एंड वी हैव रिकमेंडेड हर इन मेनी रोल्स इन हैदराबाद एंड इन चेन्नई फॉर तेलुगु एंड तमिल फिल्म्स एंड ऑफ कोर्स व्हाटएवर वी डू शी विल बी अ पार्ट ऑफ इट ऑलवेज यू वांट टू स्पीक अबाउट प्लीज गो अहेड द स्टेज इज ऑल योर्स वेरी नर्वस So this is my first time. I would like to thank Sharad sir and Mehul sir for trusting me. That's it. I don't know. I'm feeling very nervous. How did you find acting with Rayo? Was he a good co-star with you? Yeah. Did he serve good? Serve good coffee? Don't. No, but he was very supportive. Did he serve good coffee? No. But you will not see any related parts in the film. Don't worry. No, we cannot finish the trivia without mentioning that she shot when she was unwell. Deepika shot when she was commendable, unwell. Yeah, I think which was which is commendable. So Pratib, what do you have to say? I think since it's all out. Rayo doesn't need introduction, but I want the film to be a very good showreel for our talents. You know, Rishika and Deepika, I want them to be known by what they play here. And so this is what I wish that it becomes, you know, they are known for this, that they did Aina. Wow. And they are good. And they are good, yeah. So, real life, when did you feel that you have seen Aina in the right month?
We were shooting till 12 on the second day. तब मुझे ऐसा लग रहा था. Peaceful. इतना peaceful था. It's a very good one. We started to believe that, you know. Yeah. Yeah, it made more peaceful, and there's somebody fighting in the hospital next door, you know. Yeah. And we could hear what was going on. Let's hear from horse's mouth, producer साहब. कब आपको ऐसा लगा कि मैंने आईना देखा आज? No, I had made Rakta Charitra and Mausam, so I knew what was good to happen. मैंने आज सुबह देखा है. आज सुबह देखा. ये तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड रहे हो. तो भी बस आने से पहले. इस जवाब के अलावा. Not literally, but then otherwise. You just have to keep, you know, looking inside and knowing that, you know, what you up to or what your goals are and all that. So that's आज भी मैं देख रहा था. हाँ, वो तो देखती हैं. वो तो मैंने सॉरी गलत सवाल. मैं अपने शब्द वापस लेता हूँ. और इसमें सुनील जी का बहुत अच्छा रिएक्शन मुझे दिख रहा है. सुनील जी के लिए जोरदार तालियां हो जाए स्पेशल गेस्ट. तो सुनील जी, आपसे जानना चाहूंगा कि ऐसा कब लगा कि मैंने आईना देखा, आज आईना देख लिया सही मायने. आप सब लोग मेरे लिए आईना हो. क्या आपको देख कर अपने आपको संवार लेता हूँ. क्या Thank you.
lights on, please? Yes. So I think it's very. But before that, now we've already had the word with producer directors. We have a special guest, our very own Sunil Palji. Please, zorda taali aur jai. एक आईना जो है वो हमने देख लिया है, जल्दी हम इसको देखेंगे बड़ी स्क्रीन पे. एंड सुनील जी, बहुत बहुत आपका हार्दिक अभिनंदन है. आई थिंक हम एक हमने एक रियलिटी शो किया. हार्दिक और अभिनंदन तो ये खुद ही है. क्या है, हॉरर फिल्म जो है मेरा फेवरेट फोटे है, क्योंकि मुझे जितने भी लोग साइन करते हैं उनको लगता है कि वो हॉरर फिल्म ही बना रहे हैं. तो जब भी कभी हॉरर फिल्म बनाने का मौका हो आप सबके पास, मुझे साइन कीजिएगा, एटलीस्ट मेकअप का खर्चा बचेगा. और पवन भाई हमारे जहाँ भी जाते हैं और पता नहीं हंगामा हो जाते हैं इनको देख के. तो बहुत बहुत शुक्रिया पूरी टीम की, टीम ने जो इतनी अच्छी कोशिश की है. और बहुत दिन के बाद अभी इस टाइप का जरूर आया नहीं था, तो मुझे लगता है कि ये शुरुआत हो गई है. मैंने भी एक हॉरर फिल्म लिखी है, जोशना बेन. वो मैं भी इसको शुरू करने वाला हूँ, लेकिन अभी तो फिलहाल इस वक्त मेरी जो फिल्म कंप्लीट हुई है वो है गाली गलौज. स्टैंड अप कॉमेडी पे जो आजकल गाली गलौज आ गई है उसके खिलाफ, उसके साथ फैमिली ओरिएंटेड फिल्म है और इसका नाम है गाली गलौज. जल्द से जल्द आपके सामने आएगी, जब भी मौका मिलेगा आप ज़रूर देखिएगा, आशीर्वाद दीजिएगा. और भाई नासिर साहब, भाई exactly. हैं नासिर भाई, नासिर जी के लिए जोरदार तालियां हो जाए प्लीज. बॉलीवुड स्टेज एंड साथ में प्लीज सोनिया जी आप भी स्टेज पे आइए. बिल्कुल, वार्म वेलकम, वेरी गुड इवनिंग. नासिर भाई के बारे में ये कहूँगा कि नासिर भाई को जब भी मैं अपनी फिल्म में बुलाता हूँ या जब भी याद करता हूँ वो बिल्कुल आ जाते हैं. और कई बार इन्होंने मेरे साथ काम किया फ्री ऑफ कॉस्ट. कांग्रेचुलेशंस ऑल यू एक्टर्स, कांग्रेचुलेशंस शरद भाई, प्रदीप एंड वेज मेहुल. ओके, कांग्रेचुलेशंस एंड विशिंग यू ऑल द वेरी बेस्ट फॉर आईना. एंड आई होप आप सबके लिए सक्सेसफुल रहे, आपके प्रोडक्शन के लिए एक नई शुरुआत है. एंड होप दैट ऑल योर फ्यूचर इज एक्सट्रीमली क्रिस्टल क्लियर लाइक अ मिरर. थैंक यू. ऑन दैट नोट, आई विल आल्सो कॉल नैना चावड़ा ऑन स्टेज प्लीज. नैना जी, जोरदार ताली फॉर नैना. नमस्कार आप सभी को. और मैं बस यही कहना चाहूँगी कि ये मेरा फर्स्ट प्रीमियर है जिस पे मैं इनवाइटेड हूँ. इससे पहले मैं गई हूँ, बट एज इन मुझे अभी तक नहीं बुलाया था. बट मैं बहुत खुशी से थैंक यू बोलना चाहूँगी सबसे पहले कुणाल को और कुरेशी जी को. और आपकी आईना हिट है बिकॉज टीज़र बहुत अच्छा है. और मैं आपको यही कहूँगी कि थोड़ा सा जो मुझे लगा पॉइंट ऑफ व्यू से एज एन आर्टिस्ट कि टीजर का जो मिनट है आप थोड़ा सा और बढ़ाएं. वाह, वेरी गुड. तो क्या है, थोड़ा सा आर्टिस्ट को देखने का और मौका मिलेगा, उनकी प्रेजेंटेशन क्या है वो पता चलेगी. और बाकी सब तो बहुत अच्छा है, म्यूजिक बहुत अच्छा है और आर्टिस्ट भी बहुत ब्यूटीफुल है और आप भी बहुत हैंडसम है. और मैंने आपको सर एक बार एक इंटरव्यू में भी कहा था आई थिंक कि मैं बहुत नर्वस होती हूँ स्टेज पे जाके. सेम वही चीज़ अभी भी हो रही है, बट आई एम कीप ट्राइंग टू सेइंग. एंड या एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस टू एवरीवन एंड आप इतने सुंदर हैं किसी भी नर को वश कर सकते हैं. नर्वस नहीं होते. रायो के लिए भी कुछ कहना चाहता हूँ. रायो जो है इस बात के लिए मैं समझता हूँ, आइए रायो साहब. प्यार के पंचनामे के सारे कलाकार हर प्रोजेक्ट के लिए बहुत लकी है भाई. जहाँ जहाँ वो जाते हैं सुपर हिट मामला हो ही जाता है. थैंक यू सर. तो रायो ये मामला चलता रायो. सर एक फोटो के लिए सोनिया जी आप, या आपका पिक्चर. कैन यू ऑल आल्सो प्लीज कम. यस, डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स प्लीज सर. प्लीज प्रदीप जी, शरद सर प्लीज. यू नो बिना कैप्टन के शिव का नाम है, मैन बिहाइंड वर्किंग बिहाइंड शिव का नाम है. सर थोड़ा सा क्लोज हो जाए, पीछे स्पेस नहीं मिल रहा है लेंस के हिसाब से. हाँ, इससे ज़्यादा वाइड है. नहीं पीछे चढ़ने की जगह नहीं है भाई. अरे भाई पीछे जाना पड़ेगा. पीछे हो जाओ, पीछे साइड होने के बाद भाई जान गुस्सा ना होइए. ना ना से करो पवन भाई, कुछ नाराज नहीं होते कभी. ये लड़ाई की इतनी शौकी की फोटो भी मारते हैं.
फोन मारता हूँ मैं दो रोटी मारता हूँ ये असली फोन है, ये भी मोबाइल में लिया है, इसके पीछे ब्लू लाइट आ रही है ना, अगेंस्ट में आ रही है। सो मच एवरीवन, थैंक यू। ओके गाइस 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 गाइस, बिफोर एवरीबॉडी गोस, ब्रेक द आइस फॉर यू गाइस, इट इज अ साइकिक थ्रिलर बेसिकली, सो हॉरर का एक्सपेक्टेशन ना रखें, फिल्म देखने में ज्यादा मजा आएगा, क्योंकि हॉरर के भूत के बिना हॉरर फिल्म कैसी होती है वो देखने में ज्यादा मजा आता है, करेक्ट? सो दैट इज व्हाट इट इज, सो आई जस्ट वांटेड टू यू नो गिव दैट लिटिल सरप्राइज टू यू गाइस, वेरी गुड, थैंक यू सो मच, सरप्राइज नहीं आई ओपनर था, थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर बीइंग हियर, जोरदार तालियां बजाएं, चलो रोलिंग। Sir, what is being part of this project or the theme basically of the director, sir, and producer, or producer, sir, kya kya chhupa hai, sir? Sorry, what do you say about the project, about the producer and director? The project is, we're trying to do something new, it's like a kind of suspense and so we don't like to reveal much right now, but aap dekhiye isko, aap usko sach mein bataye. And हम लोग को बनाने में बहुत मज़ा आया, टीम इज़ वेरी गुड, एक्टर्स आर वेरी गुड, एंड आई एम श्योर आप लोग कुछ अभी देखेंगे। मैं व्हाट टू से अबाउट द प्रोजेक्ट, अबाउट मैं हूं सर, अबाउट दिस सर, सर ने अंदर मेहुल सर ने अंदर बोला कि भूत ना होते हो भी आप डर जाओगे, तो दैट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट, सो दैट्स इट, इट वाज अ ब्यूटीफुल जर्नी एंड एक्सपीरियंस। अबाउट अ प्रोजेक्ट एंड अबाउट मेहुल सर एंड सर, आई कंसीडर मायसेल्फ वेरी वेरी फॉर्चुनेट दैट आई गॉट डायरेक्टेड बाय मेहुल सर, ही इज अ वेरी गुड डायरेक्टर एंड आई थिंक ही इज डेफिनेटली गॉट आवर very good performances out and I'm very happy to share screen with Rayo and Deepika. It was a very good experience and I can't wait for other people to watch it and I'm looking forward to what other people think of it and according to me I think it's a very new project, it's very fresh and it's a very good concept, so I'm 100% sure that people will love it. Thank you. शुगर मीडिया के साथ जुड़े हुए मुझे ऑलमोस्ट 6-7 months हो चुके हैं और उनके साथ रह के मैंने नॉट इनटू एक्टिंग बट अदरवाइज बहुत काम किया और बहुत सपोर्टिंग है, सब बहुत अच्छे हैं और मेरा पहला प्रोजेक्ट है और सबसे अच्छी बात यह है कि वो मुझे शुगर मीडिया के थ्रू मिला है और बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, आई एम सो ब्लेस्ड कि मैं शुगर मीडिया टीम के साथ हूँ और हमेशा रहूँ। Yes, so about Sugar Silver Screen Media, they are a very good talent management company and they are managing good talent and they're getting us good work. So I wish them all the best and I'm very happy that I'm associated with them. And it's a very good initiative. They are not just giving chance to newcomers but also to many other people. So I think everybody should look forward to Sugar Silver Screen Media and especially their artists. Thank you. And I wish them, I really wish them good luck and this is just the beginning. अभी तो आगे दे गोना डू अ लॉट ऑफ मोर वर्क, सो ऑल द बेस्ट फॉर देम, थैंक यू। व्हाट डू यू से द प्रोजेक्ट अबाउट कैरेक्टर्स, मैं हूं सर, मैं लोग प्रोड्यूसर। नहीं नहीं, हमने ट्रेलर देखा, बहुत इंटरेस्टिंग है, एक क्यूरियोसिटी क्रिएट करता है कि इसमें होगा क्या, ये आईना क्या है, तो वो एक फीलिंग बहुत पॉजिटिव फीलिंग है एंड मेहुल ने एक बहुत अच्छी फिल्म बनाई है एंड ऑल द बेस्ट टू शुगर मीडिया, टू शरद एंड टू प्रदीप एंड रायो, दीपिका, ऋषिका, इन्होंने तो पहले काम किया है, ये दोनों नई हैं, राइट? तो बहुत अच्छा मुझे लगा जो भी हमने ट्रेलर में देखा एंड शुभकामनाएं आप सबके साथ हैं एंड आई होप दिस फिल्म डज वेल एंड ऑल द बेस्ट फॉर फ्यूचर, थैंक यू सो मच। वल आयना का ट्रेलर देखा है, दैट वाज सुपर्ब,
और दीपिका और ऋषिका और रियो ने बहुत ही अच्छा काम किया है और भी ये 10 दिन के बाद हम लोग किसी OTT प्लेटफॉर्म पे देखेंगे, तो आई वुड लव टू सी होल इंटायर फिल्म और इन लोगों का काम. और सस्पेंस एंड थ्रिल सबको ही एक अलग वाइब्स देता है, तो इन सब रोना धोना के बीच में एक ये चीज़ आएगी तो लोग एक्साइटेड होके भी देखेंगे. तो आई विश देम ऑल द बेस्ट एंड फिल्म सक्सेस करे, दैट्स ऑल. या शुगर मीडिया को बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस, उन्होंने बहुत ही कुछ यूनिक भी कॉन्सेप्ट लेके आए हैं एंड आई एम रियली वेटिंग लाइक यू नो आई एम ट्राइंग टू सीइंग इट राइट नाउ. एंड या कंग्रेचुलेशंस टू थियो ऑफ द आर्टिस्ट आल्सो और आई एम सो हैप्पी दैट दे ऑर्गेनाइज्ड वेरी वेल एंड इट वाज नाइस एंड विश देम ऑल द वेरी बेस्ट. Yeah. So I won the contest in 2019. It was organized by Mega Entertainment. Mega Mr. Nordist was a competition, and I won the title of Mega Mr. Nordist 2019 and Mr. International India. And I'm very honored and happy that I will be representing India in the upcoming pageant Miss International to be held on 30th October in Manila, Philippines. So it's a great opportunity to represent my whole country, India, and I think this time India will make a difference to the whole nation and towards the international sector. Thank you. Okay, okay. Is it okay? You know, I really adore firstly the way the short films are doing, and when I saw the trailer, it is very brilliantly made. और आईना जो फिल्म जिसका नाम है और जितने भी कैरेक्टर्स हैं, दे आर प्लेड वेरी वेल. और अब तो बस फिल्म देखनी है. हाउ इज इट शॉर्ट फिल्म का ये है कि यू नो दिस इज़ द बेस्ट प्लेस टू स्टार्ट मार्केटिंग योर फिल्म्स. और माय बेस्ट विशेस टू ऑल द आर्टिस्ट एंड टू द डायरेक्टर. और मुझे अच्छा लगा ट्रेलर बहुत. आई रियली लव द ट्रेलर एंड सो द ऑडियंस मस्ट गो एंड वॉच आईना. थैंक यू. Mehul sir is here in person. Hi. Sharad sir is also there in person. In person. बोलिए पूछिए. ये एक्चुअली बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल है. आज के दौर में शॉर्ट फिल्म की अगर आप बात करेंगे तो आई थिंक शरद सर ने अंदर बोला और वो बहुत ही उम्दा बात है कि अटेंशन स्पैन कम होने की वजह से शॉर्ट फिल्म्स का चलन बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ गया है. और मुद्दे की बात पे आओ, मुद्दे की बात बोलो और निकल जाओ, उतने में ही आज रस रह गया है. बाकी तो बात है. एग्जैक्टली, यू कुड कॉल इट अ 2020 एक्चुअली. मैं वो भी ऐड करूँगा कि आजकल यू नो एक एक मिनट के जो वीडियोज़ होते हैं, जो इंस्टाग्राम पे चलते हैं और यूट्यूब पे चलते हैं, वो कितने पॉपुलर हो गए. यू नो बड़े वीडियोस भी कोई नहीं देखता, एक मिनट में सारी कहानी वो लोग बता देते हैं. और सॉरी, या इट इज़ अ थ्रिलर, यू नो शॉर्ट फिल्म इज अ थ्रिलर, विल ऑलवेज ऑलवेज वर्क, ऑल थ्रिलर ऑलवेज वर्क, दैट्स द बेस्ट थिंग टू डू. इट इज़ अ सेफ स्टेप, दैट्स व्हाई इट ओके. फिर आप अर्थ पे आ गए यार. अर्थ इज अ थिंग दैट आई हैव बीन कैरिंग फॉर अबाउट 3 or 4 years नाउ, द राइट्स ऑफ अर्थ फ्रॉम भट्ट साहब एंड फ्रॉम ऑल द कंसर्न. मैं बिगनिंग ऑफ नेक्स्ट ईयर में अनाउंस करूंगा अर्थ इन अ वेरी बिग वे विद अ बिग स्टार. साउथ का मार्केट स्ट्रांग है क्योंकि जो फिल्म जो बनती है दो टाइप की बनती है वहाँ पे. एक आर्ट हाउस फिल्म बनती है वो भी लोग देखने जाते हैं, और एक कमर्शियल फिल्म बनती है वो भी लोग देखने जाते हैं, स्पेशली इन तेलुगू. तमिल इज़ बिकमिंग मोर और मोर लाइक हॉलीवुड एंड बॉलीवुड, बट तेलुगू स्टिल द आर्ट इज ऑलवेज देयर. बोथ कमर्शियल एंड आर्ट हाउस फिल्म आर वर्किंग इन तेलुगू. रियो, क्योंकि हमने देखा कि मेहुल को पूछा कि आपको क्या चाहिए, तो उन्होंने कहा रियो, और मैंने उसको फ़ोन किया उनको,
और उसी दिन वो आसपास ही थे ऑफिस के, तो उसी टाइम विद इन 15 मिनट्स ही केम टू मीट मी. आई वाज सरप्राइज्ड एंड ही इमीडिएटली सेड यस. एंड सिंस देन एग्जैक्टली डेट वाइज वी हैव गॉन एंड वी वर्क प्रॉपरली एंड फिनिश्ड एवरीथिंग. फिल्म फेस्टिवल्स यस. ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स अगेन, जैसे शरद सर ने बताया कि इट विल बी वन ऑफ द लीडिंग ओ टी टीज. विच वन वी आर स्टिल ट्राइंग टू फाइनलाइज दैट, फिगर दैट आउट एंड ऑल्सो फाइनलाइज दैट. इसका प्रीक्वल बनाएंगे हम लोग. प्रीक्वल में इम्पोर्टेंट, प्रीक्वल में कैसे वो होता है ये आप पिक्चर देखेंगे आपको पता चलेगा. और उस प्रीक्वल में हम ज़्यादा ऋषिका के साथ और काम करेंगे, रियो के साथ काम करेंगे. वेल ये अभी शुरू किया है विथ अ शॉर्ट. वी आर प्लानिंग अ सीरीज विथ सर, तो एक सीरीज की अनाउंसमेंट होगी. वी आर वर्किंग ऑन रीमेक्स ऑफ अ कपल ऑफ तेलुगु मूवीज, सो वी विल अनाउंस दैट बाय दिवाली. एंड फिजिकल फुटप्रिंट, वी आर स्टार्टिंग एन ऑफिस इन हैदराबाद exclusively for casting and one in Delhi. So Sugar Media will be in 3 places in India. So basically सोचने में वक्त इसलिए लगाया क्योंकि ये फिल्म जिस तरीके से बनी है, I think everybody is quite happy with the outcome of this film. Like Sharad sir already said that इसका prequel करेंगे. Sequel की तैयारी already थी, शुरू से ही थी, और सोचा भी था कि भाई, और ये फिल्म उस तरीके से शूट भी की है कि हम सीक्वल इसका बना सकते हैं. एंड ऑल्सो वी कुड कन्वर्ट इट इनटू अ सीरीज. अभी किस नज़रिए से सीरीज लेके जाना है वो एक बात होती, उसमें भी एक्चुअली कई ऑप्शंस हैं हमारे पास. क्योंकि आई बिलीव एज अ फिल्म मेकर दैट साइकिक थ्रिलर इज़ वन जॉनर वेयर आपके लिए मैदान खुला होता है. आप कहानी को जैसा चाहें, जहाँ से चाहें, जब चाहें खुशी से घुमा सकते हैं. और किरदारों में जो मज़ा डाल सकते हैं ना आप, एक एक किरदार में, क्योंकि साइकिक थ्रिलर में आपको हर किरदार के ऊपर एक नज़रिया बन जाता है, एक यू नो एक भरोसा बन जाता है, या एक सोच बन जाती है उसके बारे में. तो कैरेक्टर्स इस्टेब्लिश करने में और कहानी को उस तरीके से मोल्ड करने में आई थिंक बड़ा मज़ा आया. Thank you so much. Sir, besides being an anchor, you also being an actor, kya kehna chahenge is Diana ke bare mein, director sir ke bare mein, Ashok ji ke bare mein? I think it's the teaser, the trailer looks really appealing. Kuch kamal ka lag raha hai ki kuch interesting hone wala hai. And director saab, jaise ki jante hain, mehul ne ek surprise element hame bataya during the trailer launch. So हॉरर लग रहा है मगर बताया कि हॉरर नहीं है. सो आई थिंक बहुत एक इंटरेस्टिंग चीज़ है विच कीप्स यू बाइंडेड थ्रू आउट. सो आई लुक फॉरवर्ड टू सी. एंड रे ऑफ कोर्स, जिनको हमने प्यार का पंचनामा में देखा था, आई वाज पर्सनली टॉकिंग टू हिम कि व्हाई डिडंट ही वाज पार्ट ऑफ प्यार का पंचनामा 2, बिकॉज आई वांटेड टू सी हिम इन प्यार का पंचनामा 2. सो आई थिंक इट्स गुड टू सी हिम अगेन ऑन स्क्रीन एज अ फैंटास्टिक एक्टर. एंड द अदर टू गर्ल्स ऋषिका एंड दीपिका, दे हैव आल्सो डन अ ग्रेट जॉब, ग्रेट डायरेक्टर्स. तो या आई थिंक आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड एंड आई थिंक आई वुड से आपको ये शॉर्ट फिल्म जरूर देखनी चाहिए. इनकी तो बहन है बाय द वे. एक्चुअली दीपिका मेरी बहन है, तो इसीलिए मुझे वैसे भी अच्छा ही लगेगा और वैसे भी बहुत अच्छा है. और बाकी मैं सबको पहले से जानती हूँ, तो मेरे लिए साथ सब बहुत अच्छे हैं. और वैसे भी मूवी, आई थिंक इट्स अ नाइस मूवी. एब्सोल्युटली, थैंक यू. देखिए आईना जो है ऐसी चीज़ है जो हर वक्त आपके सामने होता है. हालात का आईना, मिरर वाला आईना और समाज का आईना. इसलिए आईने के कई रूप होते हैं और इसका एक शॉर्ट फिल्म के ज़रिए, थ्रिलर के ज़रिए आईना ये फिल्म आने जा रही है. इसका छोटा सा ट्रीज़र हमने देखा, बहुत पसंद आया और ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आईना, जैसे पूरी दुनिया आईना देखती है, वैसे पूरी दुनिया इस आईना को भी देखे. शॉर्ट फिल्म है लेकिन इस आईने को ज़रूर देखे और शॉर्ट फिल्म को बड़ी फिल्म बनाए और सुपरहिट फिल्म बनाए.
और ये फोटो तो मुझे नहीं भेजोगे तो मेरे मोबाइल से ले लो। एक मिनट सर, 50 इवेंट करवा चुका, 50 किसी ने दिए कुछ। एक मिनट सर, वेट वेट, सही सामने कैसा लगा आपको आपने टीजर देखा है इसका? अच्छा, यू आर कमिंग विद सम इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट, उसके जो प्रोजेक्ट आप कर रही हैं उसके बारे में बताइए कौन सा प्रोजेक्ट है, क्या है, कितनी एक्साइटेड है उसको लेकर? क्या है मैंने एक हिंदी मूवी आइटम सॉन्ग क्या है उसमें 23 सितंबर लॉन्च होने वाले हैं, और मैंने कनाडा मूवी क्या है कैंपस कांति वो 20 नवंबर रिलीज होने वाले हैं। उसके अलावा मैंने बहुत सारे बंगाली टीवी ऐड किया है और लॉट ऑफ फोटोशूट एल्बम सॉन्ग, और मैंने एक तेलुगु मूवी किया है सेल्फी रानी चश्मा राजा, ये हॉरर मूवी है। थैंक यू मैम।